Let us start the numericals based on Coulomb's law. As you know, the magnitude of electric force between two static point charges is given by this expression. And for air or free space, the value of K 9 × 10⁹ Newton meters square per Coulomb square. Q1, Q2 are the magnitudes of the two charges, and small r is distance between the charges. If medium between the charges is other than air, or there is a dielectric medium of dielectric constant epsilon r, then this force gets modified and divided by epsilon. So we start first problem. Problem number 1.1 of NCERT, page number 46. What is the force between two small charge spheres having charges 2 × 10⁻⁷ Coulomb and 3 × 10⁻⁷ Coulomb placed 30 cm apart in air? Magnitude of force, F equal to K Q1 Q2 by R square, where K 9 × 10⁹. Let first charge is Q1 2 × 10⁻⁷ and second charge 3 × 10⁻⁷, and distance between the charge is 30 cm. But it is in centimeter, but we are using SI system, so change centimeter into meter, that divide by 100 and it becomes 0.3 meter. Putting these values in this expression, K equal to 9 × 10⁹ means medium between the charges is air. It is given. After solving, we get the force, mutual force acting between two charges is 6 × 10⁻³ N. Since the two charges are of same nature, that is like charges, and like charges repel each other, it means the nature of this force is of repulsion. Now, if intervening medium is other than air, and let the dielectric constant of that medium is 3, that is epsilon r is equal to 3, then find out the new force between the charges, that is after insertion of dielectric medium. The force in medium is equal to force in air divided by the dielectric constant of intervening medium. If dielectric constant is 3, then new force, that is force in the given medium, is divided by the dielectric constant of the medium, and it becomes 2 × 10⁻³. That is, force gets modified. यानी ये force जो है वो free space में है, पर अगर उन्हीं charges के बीच में अपने एक dielectric medium डाल दें जिसका dielectric constant 3 है, तो जो force है वो change होके 6 × 10⁻³ N से change होके 2 × 10⁻³ N होगा. यानी ये medium का effect है. Next problem, problem number 1.2, page number 46. The electrostatic force on a small sphere of charge 0.4 µC due to another sphere of charge −0.8 µC in air is 0.2 N. Then find what is the distance between the charges and what is the force on second sphere due to the first sphere. So, देखिए इसमें जो given है कि force on point 4, that is force on point 4 applied by the second charge −0.8. That is force on charge number 1 due to charge number 2 is F12 is 0.2 N. Then find out the distance between the charges. अब आप ये देखिए कि दोनों charges है, एक plus एक minus है. Opposite nature, unlike charges, attraction. Attraction को अपने inward arrow से show करते हैं. It is force on 0.4 Q1 by second charge −0.8, and F21 means force on second sphere due to the first sphere. The force on first sphere, that is 0.4 µC, exerted by the second charge Q2. The magnitude of force is given by this formula, and R square equal to, इसको अपने थोड़ा solve कर लेंगे इसमें, R square, Q1 means 0.4 µC, तो charge की unit अब microcoulomb नहीं होती, उसको micro को अपने remove करके, micro means 10⁻⁶, calculation में micro, milli, nano कुछ भी हम remove करके, coulomb में convert करके, और ही कैलकुलेट करेंगे. डिस्टेंस को सेंटीमीटर तो अपने मीटर में कन्वर्ट करेंगे. तो चार्ज, फर्स्ट चार्ज 0.4 µC, सेकंड चार्ज, यहां पे अपने सिर्फ मैग्नीट्यूड ले रहे हैं क्योंकि अपने फोर्स का मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करना है. तो फोर्स ऑन फर्स्ट चार्ज बाय द सेकंड चार्ज, दैट इज F12, इट इज 0.2 N. अब आप इस एक्सप्रेशन में ये वैल्यूज पुट कर दें आप, तो यहां पर आप ये देखेंगे कि के 9 × 10⁹ वैल्यू ऑफ फर्स्ट चार्ज, सेकेंड चार्ज एंड फोर्स, फोर्स की वैल्यू 0.2. आफ्टर सॉल्विंग
डिस्टेंस बिटवीन टू चार्जेस इज 12 इंटू 10 रेस टू माइनस 2 मीटर एंड 10 रेस टू माइनस 2 मीन्स सेंटी, यानी फोर्स डिस्टेंस है वो 12 सेंटीमीटर होगा। अब सेकंड पार्ट देखिए, व्हाट इज द फोर्स ऑन सेकंड स्फीयर बाय द फर्स्ट स्फीयर, इट इज द फोर्स अप्लाइड बाय सेकंड चार्ज ऑन द फर्स्ट चार्ज। अब ये सेकंड पार्ट में पूछ रहे हैं कि फाइंड आउट ऑल्सो फाइंड आउट द फोर्स ऑन सेकंड स्फीयर ड्यू टू द फर्स्ट स्फीयर। पर आपने ये सीखा इसमें कि दोनों चार्जेस के बीच में जो म्यूचुअल फोर्स होगा वो इक्वल एंड अपोजिट होगा, मैग्नीट्यूड वाइज इक्वल होगा, यानी मैग्नीट्यूड इक्वल है पर डायरेक्शन वाइज अपोजिट है। इसका मतलब क्या है कि सेकंड स्फीयर पे जो फोर्स होगा वो उतना ही होगा जितना फर्स्ट स्फीयर पे, दैट इज मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स ऑन सेकंड स्फीयर इज एग्जैक्टली इक्वल टू द फोर्स ऑन फर्स्ट स्फीयर ड्यू टू द सेकंड स्फीयर, एंड फोर्स ऑन फर्स्ट स्फीयर इज गिवन 0.2 न्यूटन, इट मींस फोर्स ऑन द सेकंड चार्ज विल बी ऑल्सो 0.2 न्यूटन। थर्ड प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नंबर 1.12 एंड पेज नंबर 47, टू कॉपर स्फीयर्स ए एंड बी having their center separated by a distance of 50 cm are charged by similar charges 6.5 10 raised to minus 7 coulomb. That is, charge on each sphere is 6.5 10 raised to minus 7 coulomb. Then find out mutual force between these two spheres. According to Coulomb's law, the magnitude of force is Q1 Q2 by R square. K means 9 10 raised to 9 and charge on two sphere is similar, then we can square the given charge divided by 50 centimeter. 50 centimeter means 0.5 meter. ये आपने जरूर मीटर में कन्वर्ट करना है, square of 0.5. After solving the force between two spheres, 1.521 into 10 raised to minus 2 newton. अगर आप इसको solve करेंगे, तो दोनों के बीच में force ये वाला आएगा। सेकेंड पार्ट, सेकेंड पार्ट में वो ये कह रहा है कि अगर आपको चार्ज डबल कर दें और डिस्टेंस हाफ कर दें तो फोर्स की जो है वो न्यू क्या होगी, आपको कैलकुलेट करना है। न्यू फोर्स, चार्ज आप डबल करें तो के 2Q1 2Q2 डिवाइडेड बाई चार्ज Q1 की जगह 2Q1 Q2 की जगह 2Q2 और डिस्टेंस हाफ, हाफ मीन्स आर बाई टू, स्क्वायर ऑफ आर बाई टू, इट बिकम्स 16K Q1 Q2 अपॉन आर स्क्वायर, एंड के Q1 Q2 अपॉन आर स्क्वायर मीन्स एफ, एंड एफ इक्वल टू 1.521 10 to -2 न्यूटन। सो न्यू फोर्स बिकम्स, आप इसको इससे मल्टीप्लाई कर दें, आफ्टर सॉल्विंग जो न्यू फोर्स होगा वो 0.24 न्यूटन होगा। ये जो प्रॉब्लम है वो चार्जेस का अमाउंट और डिस्टेंस का अमाउंट अगर अपने चेंज कर दें तो फोर्स कैसे चेंज होगा, ये अपने एक एक टाइप की प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम नंबर 1.12। बिफोर वी स्टार्ट द नेक्स्ट प्रॉब्लम, लेट अस डिस्कस ए कॉन्सेप्ट ऑफ रिडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज व्हेन टू चार्ज्ड कंडक्टर्स आर टू चार्ज स्फीयर्स आर ब्रॉट इन कॉन्टेक्ट। लेट दीज देर आर टू स्फीयर्स ए एंड बी ऑफ radii R1 and R2 and having charges Q1 and Q2. These two spheres are before in contact and total charge on the two spheres is plus minus Q1 and plus minus Q2. That is, total charge on a system of two spheres is algebraic sum of the charges because it is the additivity of the charges according to that concept. Now, two spheres are brought in contact and then separate. Now, the process, due to the process of conduction of the charge distribution takes place. In एक sphere से charge दूसरे पे move कर सकता है, दोनों को touch करने पे. Let after the redistribution of charge, the charges on the two spheres are Q1 dash and Q2 dash. इस situation में total charge conserve होगा, टोटल चार्ज चेंज नहीं होगा, टोटल चार्ज जितना पहले था टोटल चार्ज उतना अभी भी होगा क्योंकि चार्ज एक कंजर्व्ड क्वांटिटी है, दैट इट इज ड्यू टू द कॉन्सेप्ट ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। अब दोनों पे चार्जेस का जो रेशियो होगा वो उनके रेडियस के रेशियो में होगा, यानी Q1 डैश और Q2 डैश का रेशियो है वही होगा जो इनकी रेडियस का रेशियो है। अगर रेडियस का रेशियो 1:2 है तो चार्ज का रेशियो भी 1:2 ही होगा। तो आप अब
कैलकुलेट कर सकते हैं कि अब पहले चार्ज क्यू वन था पर अब इस पे चार्ज कितना है क्यू वन डैश, और क्यू वन डैश और क्यू टू डैश का रेशियो है वो रेडियस के रेशियो में, तो आप इस रेशियो से इस रेशियो में डिवाइड कर रहे हैं इस टोटल चार्ज क्यू को, क्योंकि रीडिस्ट्रीब्यूशन तो टोटल चार्ज का होगा, टोटल चार्ज तो कंजर्व्ड है, तो हम ये कैलकुलेट कर सकते हैं रेशियो के प्रोसेस से कि फर्स्ट स्फीयर पे चार्ज कितना होगा, तो आर वन अपॉन आर वन प्लस आर टू इंटू टोटल चार्ज। ये कॉन्सेप्ट वही है जैसे 100 रुपए राम और श्याम में बांटो, टोटल 100 रुपीज, इसको मैं क्यू लेता हूं और राम एंड श्याम, आपसे कहा जाएगा 2:3 में डिवाइड करना है, तो राम का पार्ट कितना होगा, तो 2 अपॉन 2 प्लस 3 मल्टीप्लाइड बाई 100, यानी 1:2 में डिवाइड करना है, तो आप देखेंगे आर वन अपॉन आर वन प्लस आर टू मल्टीप्लाइड बाई क्यू, किसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं क्यू को, तो इंटू क्यू आएगा, देखिए इसमें 2 अपॉन 2 प्लस 3 मल्टीप्लाइड बाई 100, यानी किसको डिवाइड कर रहे हैं 100 को, तो ये वही कॉन्सेप्ट आप इसमें छोटी क्लास में आपने कर रखा है। सिमिलरली चार्ज ऑन स्फीयर बी क्यू टू डैश, तो पार्ट ऑफ रेडियस ऑफ सेकेंड स्फीयर इज आर टू, देन आर टू अपॉन आर वन प्लस आर टू मल्टीप्लाइड बाई क्यू, यानी डिस्ट्रीब्यूशन के बाद अब दोनों स्फीयर पे चार्ज है वो इस फॉर्मूले से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इसमें एक सिचुएशन अपने लेते हैं कि इफ टू स्फीयर्स आर आइडेंटिकल, आइडेंटिकल मीन्स दोनों स्फीयर्स के रेडियस है वो सेम है, दैट इज आर वन इक्वल टू आर टू, यानी आप आर वन इक्वल टू आर टू पुट कर दें, तो आर वन अपॉन आर वन प्लस आर वन दैट इज टू आर वन, आर वन अपॉन टू आर वन मीन्स वन बाई टू, वन बाई टू ऑफ क्यू, यानी चार्ज कितना होगा क्यू बाई टू होगा, और क्यू मीन्स एल्जेब्रिक सम ऑफ द चार्जेस ऑन टू स्फीयर, टोटल चार्ज तो वही है आपका, और सिमिलरली ऑन चार्ज ऑन सेकेंड स्फीयर आफ्टर द रीडिस्ट्रीब्यूशन, तो आर वन इक्वल टू आर टू, इसी कॉन्सेप्ट से आर टू, आर वन इक्वल टू आर टू, तो आर टू प्लस आर टू दैट इज टू आर टू, आर टू अपॉन टू आर टू वन बाई टू, यानी चार्ज दोनों पे क्या होगा एवरेज चार्ज दोनों पे आएगा। अब आप इसमें ये देख सकते हैं इसमें कि अब इसको अपने ऐसे देख सकते हैं कि जो चार्जेस की वैल्यू है Q1 एंड Q2, इस पे 8 कूलम और इस पे 4 कूलम है, तो आफ्टर टचिंग दिस टू स्फीयर्स चार्ज ऑन इस स्फीयर, यानी इस सिचुएशन में चार्ज होगा वो प्लस माइनस Q1 प्लस माइनस Q2 बाई 2, दोनों पे चार्ज प्लस है तो हम ऐसे देंगे 8 प्लस 8 प्लस 4 डिवाइडेड बाई 2, इन चार्ज जो है वो 12 बाई 2 मीन 6 कूलम होगा, यानी ए पे भी 6 कूलम होगा और बी पे भी 6 कूलम होगा। सेकंड सिचुएशन, अगर इस पे माइनस 8 कूलम और इस पे 4 कूलम हो, इस सिचुएशन में दोनों पे चार्ज कितना कितना होगा, इक्वल होगा चार्ज, अगर दोनों स्फीयर्स आइडेंटिकल होंगे तो टच करने के बाद दोनों पे चार्ज भी क्या होगा इक्वल होगा, यानी इस केस में फर्स्ट पे भी 6 कूलम होगा और सेकंड पे भी 6 कूलम होगा। अब ये सिचुएशन है कि इस पे माइनस 8 इस पे 4 हो, तो ये होगा माइनस 8 प्लस 4 डिवाइडेड बाई 2, अब चार्ज दोनों पे कितना होगा माइनस 2 कूलम होगा, यानी ए पे भी माइनस 2 होगा और बी पे भी माइनस 2 होगा। थर्ड सिचुएशन, इस पे प्लस 8 कूलम और इस पे माइनस 4 कूलम, इस सिचुएशन में 8 माइनस 4 डिवाइडेड बाई 2, अब हर एक स्फीयर पे चार्ज कितना होगा 2 कूलम होगा। ये सिचुएशन है माइनस 8 कूलम माइनस 4 कूलम, इस सिचुएशन में माइनस 8 माइनस 4 डिवाइडेड बाई 2 इक्वल टू माइनस 6 कूलम। इस तरीके से आप चार्जेस कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी दो आइडेंटिकल स्फीयर्स को टच करें तो टच करने के बाद दोनों पे चार्जेस होंगे वो उन दोनों चार्जेस का एवरेज होगा। पर ध्यान इसमें ये रखना है कि चार्ज कैलकुलेट करते समय साइन को जरूर यूज करें, अगर चार्ज प्लस है तो प्लस लें और माइनस है तो माइनस लें। अब आप इसमें एक नई सिचुएशन देखिए, अपने आइडेंटिकल स्फीयर्स की जो प्रॉब्लम्स है हमने वही करनी है, यानी स्फीयर अगर आइडेंटिकल होंगे और दोनों आइडेंटिकल मीन्स दोनों के रेडियस सेम है, दोनों का साइज सेम है, दोनों पे चार्जेस क्यू वन क्यू टू है, दोनों को अपने टच करके छोड़ दें तो दोनों पे जो चार्ज होगा, चार्ज ऑन ईच स्फीयर विल बी क्यू वन प्लस क्यू टू बाई टू, अगर दोनों पे चार्ज पॉजिटिव है तो हम दोनों पे पॉजिटिव लेंगे, दोनों पे नेगेटिव है तो अपने नेगेटिव लेंगे, यानी अपने विद साइन इस टाइप से शो कर सकते हैं। अब एक नई सिचुएशन लेते हैं कि यहां पे तो आपने इन दोनों को टच करके रखा है, तो इन दोनों का चार्ज आपने लिया,
अब एक सेकंड सिचुएशन जो है वो ऐसा लेते हैं कि ये दोनों स्फीयर्स हैं, इनको आपस में टच नहीं करना, ये स्फीयर आइडेंटिकल है, ए एंड बी हैविंग रेडियस आर एंड चार्जेज आर क्यू वन एंड क्यू टू, दोनों पे चार्ज में पॉजिटिव ले रहा हूं। अब दो स्फीयर आप और लें सी एंड डी, सी स्फीयर को आप इसके साथ टच करें, यहां टच करें सी को और फिर डी को इसके साथ टच करें, इन दोनों की रेडियस भी जो है वो आर है, ये भी आइडेंटिकल है, यानी आप इस केस में इन दोनों को आपस में नहीं टच कर रहे, दो अनचार्ज स्फीयर, इन पे चार्ज नहीं है, इस पे कोई चार्ज नहीं है और डी पे भी कोई चार्ज नहीं है, आप इन दोनों को टच करो, इन दोनों को टच करके और आप यहां से हटा लो, तो आप बताइए ए पे कितना चार्ज होगा। तो देखिए अब इन दोनों पे चार्ज, इसका क्यू वन, इस पे चार्ज कितना, जीरो। टच करने के बाद ए पे जो चार्ज होगा, चार्ज ऑन स्फीयर ए क्यू वन प्लस चार्ज ऑफ सी जो कितना है, जीरो, तो ए पे चार्ज होगा क्यू वन बाई टू। सिमिलरली चार्ज ऑन सेकंड स्फीयर बी, तो चार्ज ऑन स्फीयर बी, तो इन दोनों का एवरेज लेंगे, इन दोनों को टच करेंगे तो चार्ज ऑफ स्फीयर बी क्यू टू प्लस बी, डी अनचार्ज है, डी पे कोई चार्ज नहीं है, जीरो और डिवाइडेड बाई टू, यानी अब दोनों पे चार्ज कितना होगा आपका, क्यू वन बाई टू एंड क्यू टू बाई टू, यानी दोनों को टच करके और दोनों को हम सेपरेट कर लेते हैं। तो इस सिचुएशन में अब दोनों पे जो चार्ज बचा है वो ये वाला होगा, क्योंकि सी टच किया, सी पे कोई चार्ज नहीं था, पर ए और सी के बीच में चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन होगा, तो रीडिस्ट्रीब्यूशन कैसे कैलकुलेट करते हैं कि दोनों के चार्ज को ऐड करके और आप टू से डिवाइड कर दें, तो अब दोनों को चार्ज, इसका क्यू वन दूसरे का जीरो, तो इस पे चार्ज होगा क्यू वन बाई टू, और इसी टाइप से डी है वो भी अनचार्ज था, तो डी को अपने अगर बी से टच करवाएं तो बी और डी के बीच में चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन होगा, तो यहां पे चार्ज कितना होगा, चार्ज ऑफ बी दैट इज क्यू टू प्लस चार्ज ऑफ डी जीरो डिवाइडेड बाई टू, यानी चार्ज दोनों पे कितना होगा, हाफ होगा। आप इस सिचुएशन में देख रहे हैं कि चार्ज है वो चेंज हो गया। अब इसमें एक थर्ड सिचुएशन लेते हैं, इस सिचुएशन में आप ये देखिए, सिचुएशन थर्ड में स्फीयर ए स्फीयर बी, चार्ज ऑन स्फीयर ए इज क्यू वन एंड चार्ज ऑन स्फीयर बी इज क्यू टू। अब आप एक थर्ड स्फीयर लेते हैं अलग से, ये स्फीयर आपका है अलग से, मान लीजिए ये स्फीयर है ई, इस पे ये कोई चार्ज नहीं है, रेडियस इसकी वही है आर, आइडेंटिकल है, ये अनचार्ज्ड है। अब आप इसको इससे टच करवाओ, तो जैसे ही अपने ई को ए से टच करवाएंगे तो इस पे तो चार्ज जीरो है, तो टच करवाने के बाद चार्ज कितना होगा, चार्ज ऑन ए, चार्ज ऑन ए इक्वल टू क्यू वन प्लस चार्ज ऑन ई जो कितना है, जीरो डिवाइडेड बाई टू, तो ये होगा चार्ज क्यू वन बाई टू, यानी इस स्फीयर पे जो चार्ज होगा वो क्यू वन बाई टू होगा, और इस स्फीयर पे चार्ज कितना होगा, तो इस स्फीयर पे चार्ज उतना ही होगा जितना इसके ऊपर है, तो चार्ज ऑन ई यानी चार्ज ऑन स्फीयर ई इज ऑल्सो इक्वल टू क्यू वन बाई टू, इन दोनों के बीच में एवरेज हो गया आपका, क्यू वन प्लस जीरो डिवाइडेड बाई टू, यानी क्यू वन बाई टू, ये चार्ज दोनों पे होगा। अब ये जो स्फीयर है, अब इस पे स्फीयर पे चार्ज आ चुका है क्यू वन बाई टू, अब आप इस स्फीयर को इससे भी टच करवाओ, इससे टच करवाने के बाद इस पे चार्ज आ गया क्यू वन बाई टू, अब इस चार्ज के साथ इसको टच करवाओ, इस सिचुएशन पे जैसे मैं इसको टच करवाऊंगा तो अब चार्ज बी पे कितना होगा, चार्ज ऑन बी, यानी ए से टच करवाने के बाद ई पे चार्ज आ चुका है क्यू वन बाई टू, और अब इस स्फीयर को इस चार्ज के साथ इससे टच करवाना है, तो इन दोनों में चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन होगा, और रीडिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा कि चार्ज ऑफ बी क्यू टू प्लस चार्ज ऑफ ई, अब इस पे चार्ज कितना है? पहले जीरो था, ए इस पे टच करने से पहले चार्ज जीरो था, पर अब इस पे चार्ज जीरो नहीं है क्योंकि जब बी से टच करवा रहा है तो इस पे ऑलरेडी चार्ज है क्यू वन बाई टू, तब इन दोनों के बीच में डिस्ट्रीब्यूशन होगा क्यू टू और क्यू वन बाई टू, दैट चार्ज ऑफ बी प्लस चार्ज ऑफ ई एंड डिवाइडेड बाई टू। अब बी पे ये वाला चार्ज होगा, इतना ही चार्ज अब किस पे होगा, फिर ई के ऊपर होगा, तो ये एक चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन है। तो अपने क्या देखते हैं कि जो कूलम्स फोर्स है ये चार्जेस के प्रोडक्ट पे डिपेंड होता है, तो अगर दो स्फीयर को टच करें
तो चार्जेस की वैल्यू चेंज होगी, तो ये प्रोडक्ट चेंज होगा, तो कूलम फोर्स भी चेंज होगा। तो प्रोडक्ट बेस्ड जो प्रॉब्लम्स है उस उनको करने से पहले अपने ये पॉइंट अपने डिस्कस कर लिया। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द एग्जाम्पल नंबर 1.5 एनसीईआरटी पेज नंबर 14। आप इसमें देखिए ये दो स्फीयर्स हैं, स्फीयर ए और इस पे चार्ज Q1 है, और इससे 10 सेंटीमीटर पे एक स्फीयर बी है जिस पे चार्ज Q2 है, और दोनों स्फीयर्स आइडेंटिकल है। इन दोनों के बीच में कूलम्स फोर्स है वो के Q1 Q2 अपॉन आर स्क्वायर वेयर आर इक्वल टू 10 सेंटीमीटर। अब क्या करना है, दो स्फीयर सी और डी, एक स्फीयर सी लाओ और इसके इससे टच करवाओ, और एक स्फीयर अलग से है डी, ये दो अलग स्फीयर, ए और सी आइडेंटिकल है, बी और डी भी आइडेंटिकल है। आपने सी को इससे टच करवाया, तो टच करवा कर आप अलग कर दो इसको, तो अब ए पे चार्ज कितना होगा, तो इस पे चार्ज Q1, अब इस पे चार्ज जो है ए पे चार्ज वो होगा Q1 प्लस, टच करने के बाद सी पे चार्ज, सी अनचार्ज है, सी का चार्ज 0/2, तो टच करने के बाद अब इस पे चार्ज है वो Q1/2 होगा, और डी टच करने के बाद जो इस पे चार्ज है वो चार्ज ऑन स्फीयर बी, तो चार्ज ऑन स्फीयर बी इज इक्वल टू Q2, यानी क्यू बी का चार्ज और प्लस डी का चार्ज, डी पे तो चार्ज है नहीं अनचार्ज है, Q2/2। तो आप देखेंगे दोनों पे चार्जेस क्या हो गए, इस पे Q1 था, अनचार्ज टच करने के बाद Q1 प्लस 0/2 यानी हाफ हो गया, और इस पे भी चार्ज हाफ हो गया, और अब इस पे चार्ज ये वाला है, और ये जो डिस्टेंस है ये अब 5 सेंटीमीटर है। यानी दो स्फीयर्स टच करवाए, टच करवा के उन स्फीयर्स को अलग कर दो, और फिर दोनों स्फीयर्स के बीच का गैप 5 सेंटीमीटर कर दो, यानी अब जो डिस्टेंस आर डैश है ये वाला, ये 5 सेंटीमीटर है। तो इस सिचुएशन पे न्यू फोर्स कितना होगा, तब आप देखिए दोनों स्फीयर्स पे चार्ज चेंज हो गया, और दोनों स्फीयर का जो है वो बीच का डिस्टेंस है वो चेंज हो गया। चार्ज अगर चेंज होगा तो प्रोडक्ट भी चेंज होगा, और डिस्टेंस चेंज होगा, तो इस सिचुएशन से फोर्स चेंज होगा, तो न्यू फोर्स बिटवीन दीज टू स्फीयर्स, तो के चार्ज ऑन फर्स्ट स्फीयर इज Q1/2 एंड चार्ज ऑन सेकंड स्फीयर इज Q2/2 एंड डिस्टेंस इज 5 सेंटीमीटर। तो यहां डिस्टेंस 10 है, यहां 5 है, यानी डिस्टेंस जो है वो हाफ हो गया आपका। यानी अगर मैं यहां पे r लेता हूं, r 10 है तो r डैश 5, तो 5 मीन्स r डैश इज इक्वल टू r बाई 2, 10/2, ये हो गया डिस्टेंस r बाई 2 और देन स्क्वायर। तो न्यू फोर्स आफ्टर सॉल्विंग आप ये देखेंगे के Q1 Q2 अपॉन r आएगा, 2 × 2 4 नीचे आएगा, ये 4 ऊपर चला जाएगा, 4 से 4 कैंसिल, तो अपने देखना है इसमें चार्जेस के बीच में फोर्स चेंज नहीं होगा, यानी चार्जेस के बीच में फोर्स अभी भी उतना ही होगा। नाउ प्रॉब्लम नंबर 1.13 एनसीईआरटी पेज नंबर 47 एंड दिस प्रॉब्लम इज द एक्सटेंशन ऑफ प्रॉब्लम 1.12 वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड। आप इसमें देखिए दो आइडेंटिकल स्फीयर 50 सेंटीमीटर पे, चार्जेस दोनों पे इक्वल हैं, गिवन 1.Q1 Q2 इक्वल टू 6.5 × 10⁻²⁷ कूलम, एंड एट दिस डिस्टेंस द फोर्स बिटवीन टू चार्जेस इज इक्वल टू 1.521 × 10⁻²⁷ न्यूटन। अब प्रॉब्लम ये 1.12 वाली है, अब इसमें 13 में यूज करना है, पर करना क्या है, अब आप एक थर्ड स्फीयर लें, उसकी रेडियस भी आर है, थर्ड स्फीयर सी एंड इट इज अनचार्ज्ड, जो हमने पहले डिस्कस किया। इस स्फीयर को आप पहले ए से टच करो आप, ठीक है, टच करके आप अलग कर दें, ठीक है। व्हेन सी इज ब्रॉट इन कॉन्टेक्ट विद ए, देन चार्ज ऑन ए स्फीयर, चार्ज ऑन ए इज इक्वल टू Q1 + 0/2, चार्ज स्फीयर ए पे होगा Q1/2 और चार्ज सी पे भी वही होगा Q1 + 0/2। अब आप इस स्फीयर को फिर इस चार्ज के साथ, सी पे चार्ज आ गया Q1/2, टच करके, पहले मैंने टच करवाया वापिस वहां रखा, वहां रखते ही क्या हुआ, इस पे चार्ज आ गया। अब इस चार्ज के साथ इसको बी से टच कराओ, ठीक है। नाउ टच द स्फीयर सी
विद द स्फीयर बी. नाउ चार्ज ऑन टू स्फीयर, चार्ज ऑन बी, तो इन दोनों पे एवरेज होगा. अब इस पे चार्ज क्यू वन बाई टू है, इन दोनों को टच करेंगे तो इन दोनों पे चार्ज क्या होगा, दोनों चार्जेस को ऐड करके टू से डिवाइड कर देंगे, दैट इज क्यू टू प्लस क्यू वन बाई टू डिवाइडेड बाई टू. और यही चार्ज किस पे होगा, यही चार्ज फिर सी पे आ जाएगा. अब प्रॉब्लम ये है कि सी को पहले ए से टच किया तो ए पे चार्ज हो गया क्यू वन बाई टू, फिर आपने उसी स्फीयर को जिसपे अब चार्ज आ चुका है आपने बी से टच किया तो बी पे चार्ज आ गया ये वाला. इस सिचुएशन में ए और बी के बीच में कितना फोर्स होगा ये कैलकुलेट करना है. तो नाउ फोर्स बिटवीन टू स्फीयर्स के चार्ज ऑन ए चार्ज ऑन बी डिवाइडेड बाय स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस, दोनों को उसी सेपरेशन पे आपने रखना है. तो आप ये देखेंगे इसमें कि एफ डैश इक्वल टू के, क्यू ए मीन्स क्यू वन बाई टू एंड क्यू बी, क्यू बी इक्वल टू क्यू टू प्लस क्यू वन बाई टू, बट क्यू टू इज इक्वल टू क्यू वन, क्यू टू इज इक्वल टू क्यू वन, तो क्यू वन प्लस क्यू वन बाई टू दैट इज थ्री क्यू वन बाई टू एंड अगेन डिवाइडेड बाई टू. तो चार्ज ऑन स्फीयर बी इज थ्री बाई फोर ऑफ क्यू वन, दैट इज क्यू बी इक्वल टू थ्री बाई फोर ऑफ क्यू वन डिवाइडेड बाई आर स्क्वायर. एफ डैश इक्वल टू थ्री बाई एट के क्यू वन, क्यू वन अपॉन आर स्क्वायर एंड इट इज इक्वल टू दिस फोर्स क्यू वन क्यू टू, बट क्यू टू इज ऑल्सो इक्वल टू क्यू वन, दैट इज न्यू फोर्स बिकम्स थ्री बाई एट ऑफ द फोर्स एफ एंड दिस फोर्स एफ इज 1.521. तो आप इस पे यहां से एफ डैश कैलकुलेट करें, थ्री बाई एट मल्टीप्लाइड बाई 1.521 इंटू 10^-2 एंड आफ्टर सॉल्विंग इट बिकम्स 5.7 इंटू 10^-3 ऑफ न्यूटन. ये प्रॉब्लम जो है वो स्फीयर्स को, आइडेंटिकल स्फीयर्स को टच करके वापस छोड़ दें तो किस टाइप की, आपने पहली प्रॉब्लम में देखा कि दो अलग अलग स्फीयर थे, टच करके छोड़ा तो दोनों पे चार्ज हाफ हाफ हो गए थे, पर यहां सिचुएशन अलग है. यहां आपने एक बार इससे टच किया तो इन दोनों के बीच में एवरेज होगा, इस पे चार्ज आ जाएगा. अब अपने जब इसको इसके साथ टच करेंगे तो इन दोनों का एवरेज होगा. तो फर्स्ट पे चार्ज क्यू वन था वो क्यू वन बाई टू हो गया और सेकंड पर चार्ज जो क्यू टू था, क्यू टू किसके इक्वल है, क्यू वन के, इस पे चार्ज होगा वो थ्री बाई फोर क्यू वन होगा. तो इस टाइप से फोर्स चेंज होगा, यानी फोर्स का अमाउंट चेंज हो, चार्ज का अमाउंट चेंज होगा तो फोर्स का अमाउंट भी चेंज होगा. नाउ एग्जाम्पल 1.4 एट पेज नंबर 13 एंड ए सिमिलर प्रॉब्लम ऑल्सो ऑन पेज प्रॉब्लम नंबर 1.3 ऑन पेज नंबर 46. This problem we already discussed. Its part A is compare the strength of electric and gravitational force between electron and proton. First for electron and proton. That is, these are two elementary particles, electron and proton. Mass of electron is ME and mass of proton is MP, and their charges are equal and opposite. So find out Coulomb's force between these two charges. It is kq1 q2 by r square. And Q1, Q2 means charges of the two particles. These are minus C and plus C. And negative sign indicates that there is attraction between the two charges. Similarly, the gravitational force between these two particles due to their mass. ME means mass of electron and MP means mass of the proton. That is strength of gravitational field. Now compare these two forces. So divide FC by FG. Then we get k square upon g m into mp. इस पॉइंट तक, यहां तक ये प्रॉब्लम 1.3 यहां कंप्लीट होती है. वो ये कह रहे कि इस ये जो क्वांटिटी है इसकी डायमेंशन कैलकुलेट करिए. तो देखो ये जो रेशियो है ये वाला, ये दो फोर्सेस का रेशियो है और दो सिमिलर क्वांटिटी का रेशियो वो हमेशा डायमेंशन लेस होता है. तो ये क्वांटिटी है वो डायमेंशन लेस है. फिर आपको इसमें इसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है. तो के वैल्यू ऑफ चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, मास ऑफ प्रोटोन, अगर ये सारी वैल्यूज पुट करें तो ये वैल्यू इसकी जो कैलकुलेशन है वही आएगी. ये अपने कर चुके हैं पहले. एंड दैट इज कूलम्स फोर्स इज 10^-39 टाइम्स ऑफ द ग्रेविटेशनल फोर्स. दैट इज द मैग्नीट्यूड ऑफ कूलम्स फोर्स इज वेरी लार्ज एज कंपेयर टू द ग्रेविटेशनल फोर्स. सिमिलरली डिस्कस द स्ट्रेंथ ऑफ दीज टू फोर्सेज फॉर प्रोटॉन एंड प्रोटॉन. तो अकॉर्डिंग टू
द सेम एनालॉजी एफ सी बाई एफ जी के स्क्वायर अपॉन चार्ज ऑफ प्रोटोन एंड चार्ज ऑफ प्रोटोन मीन्स ई इन टू ई स्क्वायर। बट आप यहां देखिए ये मास ऑफ इलेक्ट्रॉन मास ऑफ प्रोटॉन, क्योंकि आप इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन को डिस्कस कर रहे हैं तो मास ऑफ प्रोटॉन एंड मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन होगा, पर यहां दोनों पार्टिकल्स प्रोटॉन है तो मास ऑफ प्रोटॉन एंड मास ऑफ प्रोटॉन, अगर इन सब की वैल्यूज पुट करके सोल्व करें तो ये आएगा। इसका मीनिंग क्या है कि दो प्रोटॉन्स के बीच में जो कूलम्स फोर्स होगा वो ग्रेविटेशनल फोर्स का 10^36 टाइम्स होगा। ये इस प्रॉब्लम का पार्ट ए होगा। अब इसके पार्ट बी में देखिए, पार्ट बी को अपने अगर डिस्कस करें तो अकॉर्डिंग टू पार्ट बी फाइंड आउट द एक्सेलरेशन प्रोड्यूस्ड इन इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन ड्यू टू द म्यूचुअल फोर्स बिटवीन देम व्हेन दे आर सेपरेटेड बाय अ डिस्टेंस ऑफ 1 एंगस्ट्रॉम, दैट इज टू पार्टिकल्स इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन विद मास एम ई एंड एम पी सेपरेटेड बाय अ डिस्टेंस ऑफ 1 एंगस्ट्रॉम एंड 1 एंगस्ट्रॉम मीन्स 10^-10 मीटर। तो फर्स्ट वी कैलकुलेट द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन दीज टू पार्टिकल्स, दैट इज फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कूलम्स अट्रैक्शन के क्यू वन क्यू टू अपॉन आर स्क्वायर 9×10^9 एंड 1.6×10^-19 होल स्क्वायर डिवाइडेड बाई द स्क्वायर ऑफ 1 एंगस्ट्रॉम। एंड आफ्टर सॉल्विंग वी गेट दिस फोर्स is 2.3×10^-8 न्यूटन। इट इज द म्यूचुअल इंटरेक्शन बिटवीन दीज टू पार्टिकल्स प्रोटोन एंड इलेक्ट्रॉन। ये फोर्स दोनों पे होगा, प्रोटोन पे भी यही फोर्स होगा और इलेक्ट्रॉन पे भी यही होगा, पर डायरेक्शन वाइज अपोजिट होगा। अब आपसे इस पार्ट में ये पूछ रहा है इसमें कि इस फोर्स की वजह से दोनों चार्जेस में एक्सेलरेशन कितना होगा। देन अकॉर्डिंग टू न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन, दैट इज फोर्स इक्वल टू मास इंटू एक्सेलरेशन, फोर्स इक्वल टू मास इंटू एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन इक्वल टू फोर्स अपॉन मास। तो फर्स्ट वी कैलकुलेट द एक्सेलरेशन प्रोड्यूस्ड इन इलेक्ट्रॉन, दैट इज मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो फोर्स एक्सपीरियंस बाय इलेक्ट्रॉन ड्यू टू प्रोटॉन, इट इज 2.3×10^-8 न्यूटन डिवाइडेड बाय द मास ऑफ इलेक्ट्रॉन विच इज 9.11×10^-31 केजी। एंड आफ्टर सॉल्विंग द एक्सेलरेशन प्रोड्यूस्ड इन द इलेक्ट्रॉन इज 2.5×10^22 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर एंड इट इज एन एनॉर्मस अमाउंट ऑफ एक्सेलरेशन। सिमिलरली द एक्सेलरेशन प्रोड्यूस्ड इन प्रोटोन, तो एक्सेलरेशन प्रोटोन मीन्स फोर्स एक्सपीरियंस बाय द प्रोटोन एंड दिस फोर्स इज एग्जर्टेड बाय द सेम इलेक्ट्रॉन एंड डिवाइडेड बाय द मास ऑफ प्रोटोन एंड फोर्स 2.3×10^-8 एंड मास ऑफ प्रोटोन इज 1.67×10^-27 केजी। एंड आफ्टर सॉल्विंग द एक्सेलरेशन प्रोड्यूस्ड इन प्रोटोन विल बी 1.4×10^19 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब आप देखिए दोनों पे फोर्स इक्वल है पर एक्सेलरेशन डिफरेंट है। इसका रीजन क्या है कि एक्सेलरेशन डिपेंड्स ऑन मास ऑल्सो, सो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इज वेरी स्मॉल एज कंपेयर टू द प्रोटोन, so the acceleration produced in the electron will be very large as compared to approximately 1000 times, that is acceleration in electron is very large as compared to the acceleration produced in proton. Now some additional problems based on Coulomb's law. Question number 1, prove that there is no existence of Coulomb's law inside the nucleus between the two protons. As we know, the Coulomb's law comes into play when distance between the two charges is greater than 10^-15 meter. तो आपको मैथमेटिकली प्रूव करना है कि न्यूक्लियस में दो प्रोटॉन्स के बीच में कूलम्स लॉ जो है वो एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो आप इसको देखिए, इसमें सॉल्यूशन ऑफ प्रॉब्लम फर्स्ट नंबर 1, इट इज ए न्यूक्लियस एंड दीज आर टू प्रोटॉन्स inside the nucleus and charge of each proton is plus E and the distance between the charges is the order of 1 Fermi, that is 10^-15 meter. Nucleus ka jo size ka jo order hai wo 10^-15 meter hota hai. To iske beech mein yahan apne agar ye force calculate karein, Coulomb's force between two protons inside a nucleus, then K E into E upon R square, K 9×10^9 and charge of proton and
10^-15 and then square. After solving, the force two protons, force of repulsion two protons inside the nucleus will be 230 newton. यानी ये फोर्स जो है वो 230 न्यूटन है और ये बहुत बड़ा फोर्स है. आप यूं मान सकते हैं कि एक प्रोटॉन के साथ 23 केजी का वेट आपने लटका रखा है. तो अगर इस ऑर्डर का रिपल्सन है तो फिर ये दोनों प्रोटॉन्स न्यूक्लियस में एक साथ कैसे रह रहे हैं? ये तो बहुत स्ट्रांग फोर्स है. तो इनको अंदर रखने के लिए कोई अट्रैक्शन का फोर्स चाहिए. तो अपने अट्रैक्शन फोर्स चेक करते हैं. अट्रैक्शन फोर्स है वहां पे वो उनके मास के कारण होगा, दैट इज ग्रेविटेशनल फोर्स. To find out gravitational attraction between these two protons inside the nucleus, and according to Newton's law of gravitation, gravitational force is mass of proton, again mass of proton, and square of distance between two protons. After putting the these the values of these constants, that is g 6.67 10^-11, mass of proton 1.67 10^-27 kg. And separation between the two masses is 10^-15 m, which is order of the nucleus, size of nucleus. And after solving, this force is 1.9 10^-34 N, which is very smooth. Yani nucleus ke andar do protons ke beech mein ye force attraction ka hai, jo bahut hi weak hai, aur ye force jo hai wo repulsion ka hai due to their charges. That is, Coulomb's repulsion between two protons is much much greater than the gravitational attraction. That is, repulsion is very large as compared to the attraction. Iska matlab ye hua ki agar Coulomb's law exist karega to nucleus exist nahi karegi, jabki nucleus to stable hoti hai. Iska matlab ye hua ki Coulomb's law jo hai wo nucleus ke andar do protons ke beech mein kaam nahi karta. यानी जो रेंज है यानी न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी ये शो कर रही है कि अगर न्यूक्लियस में कूलम्स फोर्स एक्ट करता तो न्यूक्लियस कभी भी स्टेबल नहीं होती, जबकि न्यूक्लियस तो स्टेबल है. इसका मतलब न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी तभी पॉसिबल है जब न्यूक्लियस के अंदर कूलम्स फोर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा. तो कूलम्स फोर्स की रेंज स्टार्ट होती है जब डिस्टेंस है वो 10^-15 m से ज्यादा होगा. न्यूक्लियस में जो चार्ज इंडिपेंडेंट फोर्स है जिसको हम बोलते हैं न्यूक्लियर फोर्स, न्यूक्लियर फोर्स है उसकी नेचर अट्रैक्शन की होती है, वो चार्ज इंडिपेंडेंट होता है. तो एक नए टाइप का फोर्स एग्जिस्टेंस में आएगा एंड दैट फोर्स इज स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स विच बाइंड्स दीज द चार्ज पार्टिकल्स एंड दैट फोर्स इज इंडिपेंडेंट ऑफ द चार्जेस. सेकेंड प्रॉब्लम, टू चार्जेस Q1 एंड Q2 आर केप्ट एट अ डिस्टेंस स्मॉल आर इन एयर. Find the nature of force. Nature of force means attraction or repulsion. If the product of two charges is greater than one and product of two charges is less than one, we know the Coulomb's force between two charges depends on the product of the charges. Case first, if Q1 into Q2 is greater than zero. Greater than zero means the product of two charges is greater than zero, that is, it is positive. Greater than zero means the product of Q1 and Q2 is positive. अब दोनों charges का product positive तभी possible होगा जब दोनों charges या तो positive हो plus Q1 and plus Q1, या दोनों charges है वो negative type. क्यों? अगर दोनों positive है तो भी positive होगा और दोनों negative है तो भी positive होगा. इस situation में प्रोडक्ट ग्रेटर देन जीरो कब पॉसिबल है? जब दोनों चार्जेस पॉजिटिव हो या दोनों चार्जेस नेगेटिव हो. अब दोनों चार्जेस पॉजिटिव तो रिपल्सन होगा और दोनों नेगेटिव है तो भी रिपल्सन होगा. तो इस केस में चार्जेस के बीच में जो फोर्स है वो रिपल्सन टाइप का होगा. दैट इज, प्रोडक्ट इज ग्रेटर देन जीरो मीन्स पॉजिटिव एंड प्रोडक्ट ऑफ टू चार्जेस विल बी पॉजिटिव ओनली वेन दे आर ऑफ सेम नेचर. बोथ चार्जेस आर पॉजिटिव और बोथ चार्जेस आर नेगेटिव. सो इन दिस केस the nature of force is of repulsion. And in second case, Q1 into Q2, that is product of magnitudes, is less than zero. Less than zero means product is negative. And product negative तभी होगा जब दोनों charges में एक charge plus का होगा और एक minus का होगा. इस situation में negative होगा यानी
प्लस क्यू वन माइनस क्यू टू माइनस क्यू वन प्लस क्यू टू, इस सिचुएशन में जो चार्जेस का प्रोडक्ट है वो नेगेटिव होगा. यानी इफ प्रोडक्ट इज लेस देन जीरो मीन्स नेगेटिव, एंड नेगेटिव तभी पॉसिबल है जब दोनों चार्जेस अपोजिट नेचर के होंगे, एक पॉजिटिव टाइप का होगा एक नेगेटिव टाइप का होगा. तो अगर चार्जेस अपोजिट टाइप के हैं तो प्रोडक्ट नेगेटिव है, तो इस सिचुएशन में चार्जेस के बीच में अट्रैक्शन होगा. यानी इस सेकेंड केस में जो नेचर ऑफ फोर्स है वो अट्रैक्शन की होगी. इट इज सेकेंड प्रॉब्लम. थर्ड प्रॉब्लम, थर्ड प्रॉब्लम इज टू इक्वल एंड अपोजिट चार्जेस आर केप्ट ऑन टू स्फीयर्स एट अ सर्टेन डिस्टेंस अपार्ट. दो स्फीयर्स हैं, सॉल्यूशन ऑफ प्रॉब्लम थर्ड, दो स्फीयर्स और इनके बीच में एक डिस्टेंस आर है, और इन दोनों पे जो चार्ज है वो इक्वल एंड अपोजिट है. इस पे चार्ज अगर प्लस है तो इस पे चार्ज माइनस है. इक्वल मीन्स इसका मैग्नीट्यूड क्यू है, इसका मैग्नीट्यूड भी क्यू है, बट नेचर वाइज अपोजिट है. इन दोनों के बीच में एक फोर्स होगा. मैग्नीट्यूड ऑफ दिस फोर्स इक्वल टू क्यू इंटू क्यू अपॉन आर स्क्वायर. इन अट्रैक्शन फोर्स होगा आपका. मैग्नीट्यूड जो है वो इस फॉर्मूले से आप कैलकुलेट कर सकते हैं. नाउ इफ 75% ऑफ चार्ज ऑफ वन ऑफ द स्फीयर इज ट्रांसफर टू द अदर स्फीयर, ने एक स्फीयर में से 75% चार्ज आप दूसरे पर ट्रांसफर कर दें तो नया फोर्स कितना होगा. अब आप देखिए इसमें ये स्फीयर ए है और ये स्फीयर बी है. इसका 75% चार्ज मैं बी पे ट्रांसफर कर रहा हूं, तो चार्ज ऑन ए बिकम्स क्यू माइनस 75% मीन्स 3/4. 75% ऑफ क्यू मीन्स 3/4 ऑफ क्यू. ये चार्ज आपने ए से निकाल लिया और ये चार्ज आपने इस पे दे दिया, तो इस पे चार्ज हो गया 3/4 ऑफ क्यू. ये चार्ज हम निकाल के ला रहे हैं, तो इस पे चार्ज ये वाला ट्रांसफर हो गया और इस पे पहले से चार्ज कितना है, माइनस क्यू. अब आप फिर ए पे चार्ज देखेंगे तो वो कितना बचा है, क्यू बाई फोर. दैट इज 3/4 ऑफ क्यू प्लस क्यू ट्रांसफर टू द सेकेंड स्फीयर. द रिमेनिंग चार्ज ऑन स्फीयर ए तो क्यू माइनस ट्रांसफर, दैट इज 3/4 ऑफ क्यू. तो रिमेनिंग चार्ज ऑन स्फीयर ए इज क्यू बाई फोर. एंड चार्ज ऑन द सेकेंड स्फीयर, यहां थोड़ा ध्यान रखना है कि इससे चार्ज पॉजिटिव आ रहा है जबकि खुद पे चार्ज कैसा है, नेगेटिव है. अब इन दोनों को सोल्व करेंगे तो ये वैल्यू आएगी माइनस क्यू बाई फोर. इस सिचुएशन में जो न्यू फोर्स होगा वो होगा के इंटू क्यू बाई फोर इंटू क्यू बाई फोर और डिवाइडेड बाई आर स्क्वायर. पहले प्लस माइनस अट्रैक्शन है और अभी भी प्लस माइनस तो चार्जेस के बीच में अट्रैक्शन होगा, बट न्यू फोर्स विल बी 1/16 ऑफ द फोर्स व्हेन द चार्जेस ऑन टू स्फीयर्स आर क्यू एंड माइनस क्यू. यानी पहले वाले फोर्स का 1/16 होगा. यहां ध्यान ये रखना है इसमें कि इस पे चार्ज ट्रांसफर कर रहे हैं वो प्लस है जबकि दूसरे पे माइनस है, सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं. पर इस पे प्लस और इस पे प्लस हो तो प्रॉब्लम अलग टाइप से होगी. अगर इस पे भी चार्ज प्लस होगा तो ये चार्ज प्लस होती है, यहां पे ये 7/4 होगा, पर यहां चार्ज माइनस है. तो ये थोड़ा इसमें इस पॉइंट में ये ध्यान रखना है कि इसका चार्ज जो ट्रांसफर कर रहे हैं वो प्लस है, दूसरे का माइनस है. तो यहां चार्ज माइनस क्यू बाई फोर होगा. इट इज थर्ड प्रॉब्लम. प्रॉब्लम नंबर फोर, द डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट ऑफ वॉटर, डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट ऑफ वॉटर इज 81. फाइंड एब्सोल्यूट परमिटिविटी ऑफ द वॉटर. वी नो दैट द डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट ऑफ ए मीडियम इज इक्वल टू द एब्सोल्यूट परमिटिविटी डिवाइडेड बाय द परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस. तो फाइंड आउट दिस एब्सोल्यूट परमिटिविटी ऑफ वॉटर while the dielectric constant or relative permittivity of water is 81, that is epsilon equal to epsilon r times of epsilon naught. It is 81 into 8.85 10 raised to minus 12. इसको सोल्व करके अपने वॉटर की एब्सोल्यूट परमिटिविटी है वो फाइंड आउट कर सकते हैं. रिलेटिव गिवन एब्सोल्यूट कैलकुलेट कर सकते हैं. ये प्रॉब्लम नंबर फोर. नेक्स्ट प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नंबर फाइव, डिवाइड ए चार्ज कैपिटल क्यू इन टू टू पार्ट सच दैट द फोर्स ऑफ रिपल्सन बिटवीन दैम बिकम्स मैक्सिमम फॉर ए गिवन डिस्टेंस. यानी आपके पास एक चार्ज है क्यू, टोटल चार्ज क्यू है और उसके दो फ्रेगमेंट आप करो. सपोज दैट फर्स्ट फ्रेगमेंट क्यू है आपका, एक पार्ट उसका क्यू है, तो रिमेनिंग पार्ट क्यू माइनस क्यू.
और इन चार्जेस को आप डिस्टेंस आर पे रख देते हैं। तो ये फ्रैगमेंट्स क्या होने चाहिए कि चार्जेस के बीच में रिपल्सन मैक्सिमम। तो आप ये देखिए कि फोर्स, कूलम्स फोर्स डिपेंड्स अपॉन द प्रोडक्ट ऑफ द चार्जेस। प्रोडक्ट मैक्सिमम होगा तो फोर्स भी मैक्सिमम होगा। तो आप देखिए क्यू के आप दो पार्ट कर रहे हैं, एक क्यू वन और एक क्यू टू। क्यू वन मीन्स स्मॉल क्यू एंड क्यू टू मीन्स क्यू माइनस क्यू। अगर मान लो क्यू की वैल्यू 10 कूलम है फॉर एग्जाम्पल, तो उसके पार्ट अपने करें तो 1 9, डिस्टेंस में आर ले रहा हूं सबके लिए, 2 8, 3 7, 4 6, 5 5, 6 4, 5 7 3, ये इसके फ्रैगमेंट्स हैं, डिस्टेंस सेम है। तो आप देखिए इस सिचुएशन में प्रोडक्ट किसका मैक्सिमम होगा। अगर 1 और 9 करें, दो टुकड़े 1 और 9, तो ये प्रोडक्ट 9 आ रहा है, 16 21 24 25 24 21। देखो आगे रिपीटेशन स्टार्ट हो गया। तो आप देखिए इसमें प्रोडक्ट मैक्सिमम कब होगा, जब दोनों फ्रैगमेंट्स इक्वल होंगे। तो इस सिचुएशन में देखेंगे भी एक, इसके दो टुकड़े कैसे होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। ये भी कैपिटल क्यू बाई टू होगा, ये भी कैपिटल क्यू बाई टू होगा, पर आपको मैथमेटिकली प्रूव करना है कि दोनों जब फ्रैगमेंट्स इक्वल मैग्नीट्यूड के होंगे तो उनके बीच में फोर्स मैक्सिमम होगा। ये हिट एंड ट्रायल मेथड है, आपको मैथमेटिकली शो करना है कि फोर्स विल बी मैक्सिमम व्हेन द आइदर मैग्नीट्यूड ऑफ आइदर चार्ज इज क्यू बाई टू। इसमें हम जो है वो डिफरेंशिएशन की हेल्प लेते हैं। तो कूलम्स फोर्स बिटवीन दीज टू फ्रैगमेंट्स इज के, फर्स्ट फ्रैगमेंट क्यू, क्यू वन इक्वल टू क्यू, सेकेंड फ्रैगमेंट क्यू माइनस क्यू डिवाइडेड बाई आर स्क्वायर। आपको फाइंड आउट करना है कि फोर्स की वैल्यू क्यू पे डिपेंड होगी। क्यू अगर 1 है तो ये 9 होगा, प्रोडक्ट 9 हो गया। ये 2 है तो ये 8 होगा, प्रोडक्ट 16 हो गया। अगर ये 3 है तो ये 7 21 हो गया। तो आप ये देखिए कि एफ की वैल्यू क्यू पे डिपेंड है। अब आपको फाइंड आउट करना है फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ क्यू द वैल्यू ऑफ फोर्स बिकम्स मैक्सिमम। एंड आपसे पूछा गया है फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ फर्स्ट फ्रैगमेंट क्यू, क्योंकि फोर्स की डिपेंडेंस अब क्यू पे, एफ बिकम्स मैक्सिमम। तो इसके लिए अपने एक मैथमेटिकल टूल यूज करते हैं, मैक्सिमा एंड मिनिमा इन डिफरेंशिएशन इन कैलकुलस। इस सिचुएशन में हम क्या करते हैं, डिफरेंशिएट द फोर्स एफ विद रेस्पेक्ट टू चार्ज क्यू और आप इसको 0 के इक्वल पुट करते हैं। ये टूल है। अब ये करने के बाद एक बार फिर इसको दोबारा फिर डिफरेंशिएट करते हैं, और दो बार डिफरेंशिएशन करने के बाद हम इसका साइन चेक करते हैं, साइन नेगेटिव है या साइन पॉजिटिव है। तो आप ये देखेंगे इसमें कि मैं एक एग्जांपल लेता हूं, वाई इक्वल टू 2x² प्लस 4x माइनस 2। अब आप इसको एक बार डिफरेंशिएट करें, तो डिफरेंशिएट वाई विद रेस्पेक्ट टू एक्स, 4x प्लस 4। अब आप एक बार और डिफरेंशिएट करें, डी टू वाई अपॉन डी एक्स टू, तो इट इज 4 एंड इट इज पॉजिटिव। ये पॉजिटिव साइन आने का मतलब कि एक्स की, अब इसको आप किसके पुट करेंगे, एक 0 के इक्वल आप पुट करेंगे इसमें, तो यहां देखेंगे एक्स की वैल्यू आएगी -1। अब एक्स इक्वल टू -1 पे फंक्शन की वैल्यू मिनिमम होगी या मैक्सिमम होगी, ये हम डिसाइड करते हैं इससे। अगर सेकंड डेरिवेटिव पॉजिटिव आता है, सेकंड डेरिवेटिव अगर पॉजिटिव है तो एक्स इक्वल टू -1 के लिए इस फंक्शन की वैल्यू मिनिमम होगी। यानी एक्स इक्वल टू -1 पुट करेंगे तो वाई की वैल्यू मिनिमम वैल्यू आएगी, ये साइन से हम डिसाइड करते हैं। एंड सेकंड डेरिवेटिव पॉजिटिव है तो एक्स इक्वल टू -1 के लिए वाई की वैल्यू मिनिमम होगी। अब दूसरा एग्जाम्पल लें, वाई इक्वल टू -3x² प्लस 2x प्लस 7, डिफरेंशिएट वाई विद रेस्पेक्ट टू एक्स, -6x प्लस 2। आप इसको 0 के इक्वल पुट करें, एक्स की वैल्यू आएगी 1/3।
अब ये मिनिमम हो गया, मैक्सिमम इसको चेक करने के लिए अपने एक बार और डिफरेंशिएट करते हैं, इसको दोबारा डिफरेंशिएट करें तो आएगा माइनस नेगेटिव। सेकंड डेरिवेटिव अगर नेगेटिव हो, अगर वो नेगेटिव है तो एक्स की इस वैल्यू के लिए वाई की वैल्यू क्या होगी, मैक्सिमम होगी। तो हम ये चेक कर सकते हैं कि वैल्यू मैक्सिमम आएगी या मिनिमम आएगी। तो हम एक बार इसको डिफरेंशिएट करते हैं, तो डिफरेंशिएट एफ विद रेस्पेक्ट टू क्यू। तो इसमें देखिए के अपॉन आर स्क्वायर कॉन्स्टेंट है एंड डी बाई डी क्यू ऑफ क्यू क्यू माइनस क्यू स्क्वायर, के अपॉन आर स्क्वायर इट इज क्यू माइनस टू क्यू। अब आप सेकेंड डेरिवेटिव को आप जीरो के इक्वल पुट करें, जीरो के इक्वल पुट कर दें अपने, तो के अपॉन आर स्क्वायर क्यू माइनस टू क्यू। तो आफ्टर सॉल्विंग क्यू इक्वल टू क्यू बाई टू। अब क्यू इक्वल टू क्यू बाई टू पे फोर्स मैक्सिमम होगा या मिनिमम होगा ये अपने सेकेंड डेरिवेटिव से देखते हैं। तो आप एक बार इसको फिर डिफरेंशिएट करें, ये जो वैल्यू इसको फिर से डिफरेंशिएट करें, और जैसे हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो क्यू कॉन्स्टेंट है, क्यू का डिफरेंशिएशन जीरो, इसका डिफरेंशिएशन आएगा माइनस टू। तो आप देखेंगे इस पूरे फंक्शन की वैल्यू डी टू एफ अपॉन डी क्यू टू इट बिकम्स के अपॉन आर स्क्वायर, कॉन्स्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो, माइनस टू क्यू का डिफरेंशिएशन टू। तो हम देखते हैं इस फंक्शन की वैल्यू आ रही है माइनस टू के अपॉन आर स्क्वायर और नेगेटिव, और नेगेटिव है इसका मतलब टू की इस वैल्यू के लिए एफ की वैल्यू मैक्सिमम होगी। इट मीन्स जब क्यू इक्वल टू क्यू बाई टू होगा तो चार्जेस के बीच में फोर्स मैक्सिमम होगा। अगर ये पॉजिटिव आता तो क्यू की इस वैल्यू के लिए फोर्स की वैल्यू मिनिमम होगी। यानी यहां पे हमारा आंसर आ चुका है, यानी जब भी मैक्सिमम मिनिमम फाइंड आउट करना हो तो फर्स्ट डेरिवेटिव को एक बार डिफरेंशिएट करके जीरो के इक्वल पुट कर दो और उसकी वैल्यू कैलकुलेट कर लो। अब इस वैल्यू के लिए फंक्शन की वैल्यू मिनिमम होगी या मैक्सिमम होगी ये हम सेकंड डेरिवेटिव से कैलकुलेट करते हैं। तो आप एक बार और डिफरेंशिएट करो, सेकंड डिफरेंशिएशन जो सेकंड ऑर्डर का जो डिफरेंशिएशन होगा वो अगर नेगेटिव आए तो वैल्यू मैक्सिमम होगी और पॉजिटिव आए तो वैल्यू मिनिमम होगी। इट इज प्रॉब्लम बेस्ड ऑन द प्रोडक्ट ऑफ टू चार्जेस। नाउ ए न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन द कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, द टू चार्जेस 2 माइक्रोकुलम एंड 4 माइक्रोकुलम आर प्लेस्ड एट 2 मीटर 4 मीटर 6 मीटर एंड 3 मीटर 5 मीटर 1 मीटर। इट मींस दीज आर द कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स ऑफ दीज टू चार्जेस, फाइंड आउट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्सन बिटवीन द चार्जेस। अकॉर्डिंग टू कूलम्स लॉ के क्यू वन क्यू टू अपॉन आर स्क्वायर, क्यू वन 2 माइक्रो कूलम एंड माइक्रो मीन्स 10 रेज टू माइनस 6 कूलम एंड सेकेंड चार्ज 4 माइक्रो कूलम 4 इंटू 10 रेज टू माइनस 6 कूलम एंड आर, आर मीन्स डिस्टेंस बिटवीन द चार्जेस, आपको ये डिस्टेंस चाहिए। तो दो चार दो पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस, तो अपने सिंपल कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में अपने कैसे इसमें कैलकुलेट करते हैं, x2 टू माइनस एक्स वन होल स्क्वायर प्लस y2 टू माइनस वाई वन जेड जेड टू माइनस जेड वन होल स्क्वायर। तो वो मेथड अपने यूज कर रहे हैं, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स इन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री x2 टू माइनस एक्स वन, एक्स वन वाई वन जेड वन, एक्स टू वाई टू जेड टू, एक्स टू माइनस एक्स वन दैट इज 3 माइनस टू होल स्क्वायर प्लस 5 माइनस फोर होल स्क्वायर प्लस 1 माइनस सिक्स होल स्क्वायर, 1 प्लस 1 प्लस 25 दैट इज डिस्टेंस बिटवीन द टू चार्जेज इज रूट 27 मीटर। तो आप इसको यूज करके और अब आप फोर्स कैलकुलेट कर सकते हैं इसमें। अब आप वैल्यू पुट करेंगे के 9 10 रेस टू 9 इंटू क्यू वन मीन्स 2 इंटू 10 रेस टू माइनस 6, 3 इंटू सॉरी 4 इंटू 10 टू माइनस 6 डिवाइडेड बाई आर स्क्वायर एंड आर इक्वल टू रूट 27 मीन्स 27। आप इसको सोल्व कर सकते हैं, आफ्टर सोल्विंग अगर कोऑर्डिनेट सेंटीमीटर में गिवन है तो आप इसको मीटर में कन्वर्ट करके फिर सॉल्व करें, तो ये अपने देखते हैं 8 बाई 3 एंड 10 रेज टू माइनस 3 न्यूटन। इसमें हमने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का यूज किया। आपको कोऑर्डिनेट्स देने की बजाय आपको पोजीशन वेक्टर्स भी दे सकता है। अगर पोजीशन वेक्टर्स गिवन होंगे तो किस तरीके से होंगे, तो इसी प्रॉब्लम को आप पोजीशन वेक्टर से देख सकते हैं। जैसे मैं इसको पोजीशन वेक्टर से अगर करूं
आपको ये कोऑर्डिनेट्स न देके ये पोजीशन वेक्टर दे दे, एंड इट इज आर वन, पोजीशन वेक्टर ऑफ आर वन। तो कोऑर्डिनेट्स और पोजीशन वेक्टर में क्या रिलेशन होता है कि टू आई कैफ फोर जे कैफ सिक्स के कैफ, टू आई कैफ प्लस फोर जे कैफ प्लस सिक्स के कैफ, एंड पोजीशन वेक्टर ऑफ द सेकेंड चार्ज इज थ्री आई कैफ प्लस फाइव जे कैफ प्लस सिक्स के कैफ। इसमें आगे ऐसे यू मीटर लिखा हो सकता है, मीटर यानी कोऑर्डिनेट्स गिवन नहीं होंगे आपको और आपको ये पोजीशन वेक्टर दे देंगे। द पोजीशन वेक्टर्स ऑफ टू चार्जेस फोर एंड टू एंड फोर माइक्रो कूलम आर आर वन वेक्टर एंड आर टू वेक्टर। तो आपको ये दोनों चार्जेस गिवन होंगे और यहां पे आपको ये पोजीशन वेक्टर्स गिवन होंगे, ठीक है। पर आपको अगर फोर्स कैलकुलेट करना है तो आपको ये डिस्टेंस चाहिए, और ये डिस्टेंस बेसिकली क्या है, ये डिस्प्लेसमेंट वेक्टर का मैग्नीट्यूड है। तो अपने देखते हैं कि ये जो वेक्टर, इस वेक्टर को मैं लेता हूं आर वेक्टर, और आर वेक्टर मीन्स आर टू वेक्टर माइनस आर वन वेक्टर। आर टू वेक्टर माइनस आर वन वेक्टर मीन्स थ्री आई कैप माइनस टू आई कैप दैट इज वन आई कैप प्लस फाइव माइनस फोर यानी वन जे कैप प्लस सिक्स सिक्स आई कैप एंड इट इज वन आई कैप, वन माइनस सिक्स दैट इज माइनस फाइव के कैप। इट इज द डिस्प्लेसमेंट वेक्टर बिटवीन टू चार्जेस। अब आपको इस फॉर्मूले में, न्यूटन्स फॉर्मूले में आपको यहां चाहिए मैग्नीट्यूड। तो मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर, आपको ये डिस्टेंस चाहिए पर आपके पास तो वेक्टर है, तो मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर इज गिवन बाय स्क्वायर ऑफ फर्स्ट कोफिशियंट ऑफ आई कैप प्लस स्क्वायर ऑफ कोफिशियंट ऑफ जे कैप एंड प्लस स्क्वायर ऑफ कोफिशियंट ऑफ के कैप। तो आफ्टर सॉल्विंग आप देखेंगे ये वैल्यू कितनी आएगी, 27। तो आपको पोजिशन वेक्टर दे तो हम डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करके और हम उसका मैग्नीट्यूड निकाल लेंगे, इस फॉर्मूले में यहाँ यूज करेंगे। और कोऑर्डिनेट्स गिवन तो डायरेक्ट आप जो है वो 10th क्लास की कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आप यूज कर सकते हैं। ये वेक्टर जो बेस्ड है वो एक न्यूमेरिकल है। नाउ लास्ट प्रॉब्लम, टू स्मॉल स्फीयर्स ईच ऑफ मास स्मॉल एम केजी एंड चार्ज क्यू कूलम आर सस्पेंडेड फ्रॉम ए पॉइंट बाय इंसुलेटिंग थ्रेड्स ईच ऑफ लेंथ स्मॉल एल मीटर ऑफ नेग्लिजिबल मास। इफ थीटा इज द एंगल ई स्ट्रिंग मेक्स विद वर्टिकल लाइन व्हेन इक्विलिब्रियम हैज बीन रीच्ड, शो दैट क्यू स्क्वायर इक्वल टू 4 पाई एप्सिलॉन नॉट 4 एम जी एल स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा टेन थीटा। इसको प्रूव करना है, बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। टू स्ट्रिंग्स ईच ऑफ लेंथ एल एंड इट इज वर्टिकल लाइन, मास ऑफ इस स्फीयर इज स्मॉल एल। अब आप देखिए इन दोनों पे चार्जेस हैं, तो चार्ज ऑन इस स्फीयर इज क्यू, आइडेंटिकल चार्ज है तो चार्जेस के बीच में रिपल्सन होगा। अगर दोनों स्फीयर से चार्ज नहीं होगा तो दोनों जो बॉल्स होगी वो यहां पे इस लाइन पे होगी, पर जैसे हम चार्ज देंगे तो रिपल्सन से ये जो वो दोनों स्फीयर से वो दूर जाएंगे। और जब ये यहाँ पे इक्विलिब्रियम होगा यानी इसके बाद अब आगे नहीं जा रहे, तब दोनों स्ट्रिंग्स का वर्टिकल लाइन से एंगल है वो थीटा है। तो आपको प्रूव करना है क्यू स्क्वायर इक्वल टू दिस एक्सप्रेशन। तो सपोज दैट ये डिस्टेंस एक्स है तो ये भी एक्स होगा क्योंकि ये आइसोसेलस ट्राइंगल हो गया, दोनों लेंथ इक्वल है और ये राइट बाइसेक्टर हो गया, तो ये मैं एक्स एज्यूम कर रहा हूं, टोटल डिस्टेंस हो गया आपका टू एक्स। अब इस सिचुएशन में यहां पे फोर्सेस चेक करते हैं कि आप इस बॉल पे कितने टाइप के फोर्स हैं। तो एक तो होगा इसका वेट, वेट डब्ल्यू इक्वल टू एम जी दैट इज फोर्स अप्लाइड बाई अर्थ दैट इज फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी। एक ग्रेविटी ऑलवेज वर्टिकली डाउनवर्ड्स एंड कूलम्स फोर्स एक्टिंग ऑन दिस बॉल ड्यू टू द चार्ज ऑफ द अदर बॉल, कूलम्स फोर्स एक्ट अलोंग द लाइन जॉइनिंग द टू पॉइंट चार्जेस। तो दीज टू स्फीयर्स आर वेरी स्मॉल इन साइज एंड इट इज कूलम्स फोर्स एक्टिंग बिटवीन
the two charges. And third force is the tension in the string. अब तीन forces का equilibrium है, then इन तीनों forces का vector sum कितना होना चाहिए? जीरो होना चाहिए. तो आपको प्रूव करना है ये एक्सप्रेशन. तो आप देखिए कुछ कंस्ट्रक्शन करते हैं. ये वर्टिकल लाइन, तो ये अल्टरनेटिव एंगल हो गया थीटा. तो कंपोनेंट ऑफ टी इज टी कॉस थीटा, वर्टिकल कंपोनेंट, एंड अदर कंपोनेंट ऑफ टी इज टी साइन थीटा. डिस्टेंस एक्स कंपोनेंट में रिजोल्व करने के बाद देखिए अपने अगर ये फोर्सेज इक्विलिब्रियम है, इसका मतलब वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ टेंशन टी कॉस थीटा इज इक्वल टू वेट एंड कूलम्स फोर्स इज बैलेंस्ड बाय द हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ टेंशन टी साइन थीटा एंड इन इक्विलिब्रियम. इक्विलिब्रियम तभी होगा जब फोर्सेज इक्वल एंड अपोजिट होंगे. ये यहां रेस्ट में है, टी के हम कंपोनेंट्स ले रहे हैं. तो आप देखिए इसमें ये रेस्ट में तभी होगा जब ये दोनों फोर्सेज इक्वल होंगे, ये दोनों फोर्स इक्वल होंगे. That is T sine theta is equal to Coulomb's force F and vertical component T cos theta is equal to weight. ये एक बिल्कुल सिंपल साइकोलॉजिक है, इक्वेशन फर्स्ट एंड इक्वेशन सेकेंड. अब अपने अगर डिवाइड करें तो tan theta is equal to Coulomb's force divided by weight. ये एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट आपको ये याद रखना है कि जब दोनों बॉल्स इक्विलिब्रियम में होगी तो कूलम्स फोर्स और ऑब्जेक्ट के वेट का जो रेशियो होगा वो टेन थीटा के इक्वल होगा. अगर ये एंगल 45 डिग्री हो इसका मतलब है कि टेन 45 वन इस सिचुएशन में एफ और डब्ल्यू यानी कूलम्स फोर्स एग्जैक्टली बैलेंसेज द वेट ऑफ द ऑब्जेक्ट. एफ और डब्ल्यू दोनों इक्वल होंगे. एफ और डब्ल्यू इक्वल है इसका मतलब ये एंगल 45 डिग्री होगा. तो ये एक बेसिक जो है वो फॉर्मूला है जो बीच में आ रहा है इसमें. अब हमारा टारगेट क्या है, हमें चार्ज फाइंड आउट करना. तो एफ मीन्स कूलम्स फोर्स एंड कूलम फोर्स एफ इक्वल टू डब्ल्यू टेन थीटा. क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें. एफ मीन्स के क्यू इंटू क्यू अपॉन स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस बिटवीन दीज टू स्फीयर्स. तो ये डिस्टेंस में एक्स और एक्स एंड टोटल डिस्टेंस हो गया टू एक्स. तो स्क्वायर ऑफ टू एक्स. वेट मीन्स एम जी इंटू टेन थीटा. तो k q स्क्वायर अपॉन 4x स्क्वायर इज इक्वल टू एम जी टेन थीटा और q स्क्वायर टू 4x स्क्वायर एम जी टेन थीटा डिवाइडेड बाय k. अब x एक्चुअल में गिवन नहीं है तो आप इस ट्राइंगल से x की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं. l गिवन है, x गिवन नहीं है. अननोन अपॉन नोन. तो इस ट्राइंगल में देखिए ये साइन थीटा हो गया. That is x is equal to l sin theta. तो आप इसमें वैल्यू पुट कर दें तो q square equal to k equal to 1 upon 4 pi epsilon naught. तो 4 upon k into x means l sin theta square mg tan theta. अब आप इसमें देख सकते हैं कि q स्क्वायर इज इक्वल टू 4 और k मीन्स 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट फॉर फ्री स्पेस एंड l स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा एम जी टेन थीटा. अब आप इसको रीअरेंज कर लें, पाई एप्सिलॉन नॉट ऊपर चला जाएगा और आप इसी कर सकते हैं 4 4 एम जी एल स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा इंटू टेन थीटा हैंस प्रूव. तो आप इसको प्रूव कर सकते हैं. इसमें ये जो कॉन्सेप्ट दिख रहा है इन इक्विलिब्रियम टेन थीटा इक्वल टू कूलम्स फोर्स डिवाइडेड बाय द वेट, ये इसका बेसिक कॉन्सेप्ट है. अब इसी में एक थोड़ी सी एडवांस प्रॉब्लम है कि अगर इस पूरे सिस्टम को अपने एक लिक्विड में डिप कर दें, पूरे सिस्टम को एक लिक्विड में डिप कर दें, तो जैसे हम इसको लिक्विड में डिप करेंगे तो क्या ये फोर्सेस चेंज होंगे? तो हमें पता है कि लिक्विड में डिप करती, आज हमने जो डिस्कस किया था टूल्स में कि इस वेट के अलावा एक लिक्विड में बॉयट फोर्स एक्ट करता है और
कूलम्स फोर्स डिपेंड्स ऑन द मीडियम बिटवीन द चार्जेस। अगर मैं पूरे इंस्ट्रूमेंट को एक लिक्विड में सबमर्ज कर दूं तो ये फोर्स भी चेंज होगा, वेट भी चेंज होगा और कूलम फोर्स भी चेंज होगा। तो आपको कैलकुलेट ये करना है इसमें कि उस मटेरियल का जो भी आपने लिक्विड यहां डाला है उसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या हो कि ये एंगल चेंज ना हो। फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ऑफ द डाइलेक्ट्रिक मीडियम बिटवीन द चार्जेस फॉर दैट द वैल्यू ऑफ थीटा रिमेन्स सेम। तो इसके लिए अपने आगे इसको फर्दर प्रोसीड करते हैं, यानी थीटा वही रखना आपको और उस लिक्विड का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट आपको कैलकुलेट करना है। तो ये एक पार्ट इसका प्रूव हो गया, मैथमेटिकल हो गया। अब दूसरे पार्ट में आप ये करते हैं कि लिक्विड का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कैलकुलेट करना है आपको। तो उस सिचुएशन में जैसे ही आप यहां पे इस पूरे इंस्ट्रूमेंट के लिक्विड में डिप करेंगे और उस लिक्विड का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट एप्सिलॉन आर है, तो उस सिचुएशन में आप देखेंगे एंगल तो अभी भी वही है, बट ये जो फोर्स होगा ये फोर्स होगा एफ अपॉन एप्सिलॉन आर, क्योंकि किसी मीडियम में कूलम्स फोर्स है वो एप्सिलॉन आर से डिवाइड करने से कैलकुलेट होता है, और ये वेट है एयर में, और लिक्विड में जो वेट होगा वो होगा W माइनस बी, बॉयट फोर्स से आपको माइनस करना पड़ेगा। इस सिचुएशन में आप ये देखेंगे F अपॉन एप्सिलॉन आर W माइनस बी, दोनों सिचुएशन में थीटा सेम है, कंपेयरिंग थर्ड एंड फोर्थ दैट इज F अपॉन W इज इक्वल टू F अपॉन एप्सिलॉन आर W माइनस बी, इट मीन्स न्यूमरेटर इक्वल है, इट मीन्स W इक्वल टू एप्सिलॉन आर W माइनस बी, दैट इज एप्सिलॉन आर इक्वल टू वेट इन एयर डिवाइडेड बाय वेट इन ए लिक्विड। तो एप्सिलॉन आर बिकम्स इक्वल टू वेट मीन्स वॉल्यूम इनटू डेंसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट इनटू जी डिवाइडेड बाय वी रो नोट जी माइनस बॉयंट फोर्स। तो देखो वेट ऑफ ऑब्जेक्ट में आप डेंसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट लेते हैं और बॉयंट फोर्स में लिक्विड की डेंसिटी होगी, तो वी डेंसिटी ऑफ लिक्विड इंटू जी आफ्टर सॉल्विंग डेंसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट डिवाइडेड बाई डेंसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट माइनस डेंसिटी ऑफ लिक्विड। अब एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में आपको ऐसे दे दे, डेंसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट इज 1600 केजी पर मीटर क्यूब एंड डेंसिटी ऑफ लिक्विड इज 800 केजी पर मीटर क्यूब, देन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। तो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट इक्वल टू 1600 डिवाइडेड बाय 1600 माइनस 800, दैट इज डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ऑफ दैट लिक्विड इज 2। यानी अगर इस सिचुएशन में डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट अगर 2 का मटेरियल लिक्विड अपने भर दें तो ये एंगल चेंज नहीं होगा। ये जो प्रॉब्लम्स है ये कूलम्स लॉ पे बेस्ड जितनी भी प्रॉब्लम्स थी वो हमने यहाँ पे डिस्कस करी है, और अब इसके बाद अपने नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। थैंक यू।